Hi students, today we will be discussed about the importance of concordance chapter of BBCR. The BBCR has last chapter on concordance. Dr. Bogar ने इसका last chapter concordance जो है BTPB के last chapter relationship of remedy से लिया है. So basically ये जो concordance का concept है, it was first given by Dr. Bonnemoussen. पर इस chapter को समझने से पहले हमें समझना पड़ेगा कि concordance word का मतलब क्या है. ठीक है, सो व्हाट डज द वर्ड कंकॉर्डेंस मींस? इट मींस अ स्टेट ऑफ बीइंग ऑफ द सेम हार्ट एंड माइंड, हार्मनी. जब कोई चीज हार्मनी में होती है दो चीजें, तो उसको हम कहते हैं कि दोनों चीजें कंकॉर्डेंस में हैं. ठीक है, हार्मोनियस वे में एक दूसरे से मैच कर रही हैं. सो बॉनिमोसेन ने सबसे पहले 1836 में बुक लिखी थी, द रिलेटिव किनशिप ऑफ होम्योपैथिक रेमेडीज, इन विच ही फर्स्ट डिस्कस अबाउट द वेरियस रिलेशनशिप ऑफ रेमेडीज. बट लेटर ही फाउंड मेनी ओमिशंस एंड मेनी एरर्स इन इट, सो ही डिस्कार्डेड दैट वर्क. सो इन द अर्लियर एडिशंस ऑफ दिस बॉनिमोसेन थेरापेटिक पॉकेट बुक, दिस चैप्टर वॉज इनिशियली नोन एज कनकॉर्डेंस ओनली. But then later, Dr. Allen changed it to Relationship of Remedies because he find this title more comprehensible, right? So the more majority of the physicians have, for the majority of the physicians, this last chapter of BTPB and the last chapter of BPCR has been a complete mystery, you can say a puzzle or an enigma for them. So they have a fair knowledge of general use of the rest of the book, but this chapter remained practically useless for them, except for the occasional reference at bedside. But the thing is ki why Dr. Bonnemoussen has written that chapter, why Dr. Bogar has adapted that chapter in BBCR also. So we can understand this thing by seeing Dr. Bonnemoussen. The Dr. Bonnemoussen's mind was a mind of a lawyer. He was a lawyer first. So he has that analytical mindset. So we can understand that this chapter is just not for mere casual use. It has some practical usefulness for the physicians. Dr. Bonnemoussen has kept notes for years on various symptoms. He has studied various symptoms for many years, their relationship, the relationship between them and the relationship of remedies to this symptom group. So this chapter is actually Dr. Bonnemoussen's own experience, own clinical experience, and his study of remedies which have helped him to compile this chapter. So you can see that each chapter is devoted to a remedy in alphabetical order. So the BTPB chapter has 141 remedies and the concordance chapter of BBCR has 125 remedies. This is a demerit of BBCR that when he has adopted, Dr. Bogar has adopted this content from BTPB only, then why it has less number of medicines than BTPB. So you can see that each chapter is devoted to a remedy, 141 remedies in this BTPB and 125 in BBCR. In alphabetical order, then each remedy is divided into different subsections. Usually every remedy has 12 sections. First is mind, then localities, then sensations, then glands, then bones, skin, sleep and dreams, then blood circulation, fever, then aggravations, time, modalities and circumstances. Then we have a section on other remedies, then antidotes and inimical remedies or injurious remedies. BTPB has a section other remedies and BBCR has a section related remedies. So what do you understand with this other remedies? So other remedies means ye jo section hai, it comprises of those remedies which cover those symptoms which do not fall entirely within the section grouping. Or other remedies are those remedies which have a general relationship to the remedy in consideration and not only to the specific subsections. मतलब इसके अंदर other remedies या related remedies में वो remedies नहीं हैं जिसकी उन main remedies से उन symptom में similarity है जो ये subsection cover नहीं करते हैं, या उनकी उस मेन रेमेडी के साथ एक जनरल रिलेशनशिप है, एक स्पेसिफिक लोकलाइज्ड स्पेसिफिक सिम्टम्स की रिलेशनशिप नहीं है, जनरल सिमिलैरिटी है उसके साथ.
तो इस तरह के अगर सिम्टम है जो इन सब सेक्शन में नहीं मिल रहे हैं, तो हम अदर रेमेडीज या रिलेटेड रेमेडीज में उसको देख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद आता है एंटीडोट्स एंड इंजूरियस। डॉक्टर बॉनिंगसन के अकॉर्डिंग जितनी रेमेडीज उस समय डिस्कवर हो चुकी थी, उससे बहुत कम रेमेडीज बुक में दे रखी है, 141 and 125 are वेरी लेस रेमेडीज एज कम्पेयर टू द रेमेडीज प्रूव्ड एट दैट टाइम। सो दिस वर्क इज येट इनकम्प्लीट राइट नाउ, इसमें बहुत आगे स्कोप है इसको आगे बढ़ाने का, इसमें मेडिसिन ऐड करने का। तो दिस सेक्शन इज फार फ्रॉम बींग एज कम्प्लीट एज अदर चैप्टर्स। सो वी हैव टू अंडरस्टैंड वट इज अ थॉट बिहाइंड डॉक्टर बॉनिंगसन कंसेप्ट ऑफ वैल्यू ऑफ सच अ वर्क, वट इज अ थॉट बिहाइंड दैट। सो अकॉर्डिंग टू डॉक्टर बॉनिंगसन, ईच रेमेडी पार्टेक्स टू सम एक्सटेंड द एट्रीब्यूट्स ऑफ एवरी अदर रेमेडी। Means it would be hardly possible to select two remedies so different from each other that they would not touch at any same point। मतलब ऐसा बहुत मुश्किल है कि कोई दो remedies इतनी different हो कि वो उसमें कहीं भी किसी भी remedy से उसके symptoms में identity ना हो, ऐसा हो नहीं सकता। They will have some symptoms in common with other remedies, right? In every pathogenesis of every remedy, it seems to be made up of many symptoms that touch closely upon the symptoms of other remedies that had evolved from the same common source। हो सकता है कि एक common source से बहुत सारी medicines evolve कर रही हैं and original source एक ही है, but then they modified and individualized, right? And when they are activated by the potentization method, their effects are exhibited as a varying in a varying scale through that complicated and exceedingly delicate ह्यूमन बॉडी, ठीक है। जब अलग अलग पोटेंसी से मेडिसिन पोटेंटाइज होती हैं, बनती हैं, फिर वो अलग अलग पोटेंसी की मेडिसिन प्रूव होती हैं, ह्यूमन बॉडी में अलग अलग वेरिंग शेड्स दिखाई देते हैं उसके भी, तो कहीं ना कहीं रेमेडीज के बीच में आपस में कहीं ना कहीं वो एक दूसरे से टकराती हैं, कहीं ना कहीं सिम्टम सिमिलैरिटी होती है। ऐसा नहीं होगा कि दो रेमेडीज बिल्कुल डिफरेंट डिफरेंट होंगे, ठीक है। इसी कंसेप्ट के बेसिस पे ये चैप्टर बनाया गया है कि आपस में रिलेशनशिप, आपस में रेमेडीज का क्या रिलेशन है, ठीक है, किस तरह से वो एक दूसरे के साथ रिलेटेड है। यही डॉक्टर बॉनिंगसन का इसके पीछे रीजन है देखने का। सो हर रेमेडी का अगर हम देखें तो बहुत सारे उसके अंदर जनरल सिम्टम्स होते हैं जो उसके ओरिजिनल सिम्टम्स होते हैं, और अपनी इंडिविजुअली डेवलप पर्सनालिटीज भी होती हैं। कुछ जनरल सिम्टम्स होते हैं जो दूसरी रेमेडीज के साथ रिजेंबल करते हैं, और कुछ उसके अपने इंडिविजुअलाइज सिम्टम्स होते हैं, राइट। सो अदर रेमेडीज हो गया, उसके बाद रिलेशनशिप ऑफ रेमेडीज के अंदर जो लास्ट में दिया हुआ है, कॉम्प्लीमेंट्री रेमेडीज, एंटीडोट्स, इनिमिकल, कॉग्नेट्स, इंजूरियस, इसका मतलब क्या है? तो रिलेशनशिप ऑफ रेमेडीज होता क्या है? रिलेशनशिप ऑफ रेमेडीज मीन्स द सिमिलैरिटी और द डिससिमिलैरिटी बिटवीन द रेमेडीज। दिस सिमिलैरिटी कैन अकर एट अ जनरल लेवल और लोकल और स्पेसिफिक लेवल, राइट। डॉक्टर बॉनिंगसन का एक कोट है, मैं आपको बताना चाहूंगी। हमने कोट लिखा है, फॉर माई सेल्फ एमनप्यूरा इज द मोस्ट इंडिस्पेंसेबल वर्क्स ऑफ होम्योपैथी, दस कंकॉर्डेंस हैज बीन एक्सट्रीम इम्पोर्टेंस नॉट ओनली फॉर द रिकॉग्निशन ऑफ द जीनियस ऑफ द रेमेडी बट ऑल्सो फॉर टेस्टिंग एंड मेकिंग श्योर ऑफ इट्स चॉइस एंड फॉर जजिंग ऑफ सिक्वेंस ऑफ द वेरियस रेमेडीज स्पेशली इन क्रॉनिक डिजीजेस। अपनी रेमेडी चेक करने के लिए, श्योर करने के लिए कि जो हम सोच रहे थे उसकी प्रोबेबिलिटी कितनी ज़्यादा है इस रेमेडी की, डिफरेंट रेमेडीज निकालने के लिए, डिफरेंट सीक्वेंस ऑफ रेमेडीज निकालने के लिए ये रिलेशनशिप ऑफ रेमेडी यूज होता है, ठीक है। अब हम समझते हैं डिफरेंट डिफरेंट रिलेशनशिप्स का मतलब क्या होता है, कैसे कैसे रेमेडीज एक दूसरे से रिलेट कर सकती हैं। तो सबसे पहला है फैमिली रिलेशनशिप। सो दीज आर दोज रेमेडीज विच आर डिराइव्ड बाय सिमिलैरिटी ऑफ ओरिजिन, सोर्स एक ही है, ठीक है, किंगडम एक ही है, स्पीशीज एक ही है। तो कुछ हर किंगडम के, हर स्पीशीज के, हर ग्रुप के, हर मिनरल ग्रुप के, हर प्लांट फैमिली के कुछ ना कुछ जनरल फीचर्स होंगे जो उसके हर रेमेडी से मिलेंगे, प्लस हर रेमेडी के अपने इंडिविजुअल सिम्टम्स होंगे, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल ओफिडिया ग्रुप है, ठीक है। सो ओफिडिया ग्रुप के अंदर जितनी भी रेमेडीज होंगी, दे विल हैव अ जनरल टेंडेंसीज लाइक हेमरेजिक डायथीसिस, टेंडेंसी फॉर कंस्ट्रिक्शन। उसी तरह से अगर कैल्केरिया ग्रुप है तो उसकी जनरल फीचर्स होंगे कि कैल्केरिया के अंदर साइकोटिक फीचर्स होंगे, ओबीस होंगे, टिमिड होंगे,
शेल चाहिए होगी, ठीक है, ग्रुप में रहना पसंद होगा, कंफ्यूजन, सपोर्ट, नीड फॉर सपोर्ट. सो हर ग्रुप के अपने अपने जनरल फीचर्स होंगे. देन वी हैव कनकॉर्डेंट रिलेशनशिप. कनकॉर्डेंट मीन्स मार्क सिमिलैरिटी इन द एक्शन, दो डिफरेंट इन ओरिजन, अलग अलग सोर्सेज से बने हैं लेकिन एक्शन में सेम है, ठीक है. फॉर एग्जाम्पल एलोस एंड सल्फर, एलोस प्लांट किंगडम से है, सल्फर मिनरल किंगडम से है, बट दे बोथ हैव एब्डोमिनल प्लीथोरा, दे बोथ हैव पोर्टल कंजेशन, राइट. देन वी कम टू कॉम्प्लीमेंट्री रेमेडीज. कॉम्प्लीमेंट्री का मतलब क्या होता है? कॉम्प्लीमेंट्री रेमेडी का मतलब होता है द ड्रग विच कम्प्लीट्स द कोर्स और द क्योर ऑफ द प्रीवियस मेडिसिन विच इट हैज इनिशिएटेड बट फेल्ड टू कम्प्लीट. पहली मेडिसिन जो क्योर स्टार्ट कर दिया उसने लेकिन उसे कंप्लीट नहीं कर पाई, वो उसकी कॉम्प्लीमेंट्री मेडिसिन उसके कोर्स को कंप्लीट करती है, ठीक है. सो इट कंप्लीट्स अ क्योर विच अदर बिगिंस बट इज अनेबल टू कंप्लीट. इट कंप्लीट्स द वर्क ऑफ अ गिवन रेमेडी. सो इसको हम कब देते हैं, कब इसको इंडिकेटेड होती है कॉम्प्लीमेंट्री रेमेडी? जब आपने एक मेडिसिन प्रिस्क्राइब की है एंड आफ्टर कॉन्टिन्यूड इम्प्रूवमेंट फॉर सेवरल आवर्स और डेज द केस हैज बिकम स्टैंड स्टिल लॉन्ग. एक इम्प्रूवमेंट आ रही है लेकिन वो इम्प्रूवमेंट बस उतनी ही है. एक केस 60% इम्प्रूव हो रहा है लेकिन अब वो 60% पे आके रुक गया है, ठीक है. द सिम्टम्स डू नॉट डिसअपीयर कम्प्लीटली. पूरी तरह से सिम्टम जा नहीं रहे हैं, क्योर पूरी तरह से हो नहीं रहा है, इनिशिएट हो गया बट पूरा नहीं हुआ है. सिम्टम्स डू नॉट डिसअपीयर कम्प्लीटली, देन वी शुड गिव अ कॉम्प्लीमेंट्री रेमेडी ऑफ द फर्स्ट रेमेडी, ठीक है. सो ऐसे केसेस करने दी जाती है जैसे कि एग्जाम्पल ब्राइनी एंड द रस्टॉक्स. देयर आर एक्यूट एंड क्रॉनिक कॉम्प्लीमेंट्री रेमेडीज ऑल्सो. फॉर एग्जाम्पल अगर हम बात करें तो पल्सेटेला, एक्यूट में पल्सेटेला है तो एक्यूट पल्सेटेला की, क्रॉनिक है सिलिशिया. एक्यूट में इग्निशिया है तो इग्निशिया की क्रॉनिक में मेडिसिन है नेट्रोमिल, ठीक है. ये होती है कॉम्प्लीमेंट्री रेमेडीज. देन वी कम टू कॉग्नेट्स. वट आर कॉग्नेट्स? So these are actually the complementary remedies in series. Or you can say these remedies work in a cyclic order. ठीक है, they are so similar to each other that it leads to one another. They are very closely related to each other and every closely related remedy leads to one of its cognates. ठीक है, मतलब अगर एक personality को, जैसे कि cognate का cycle होता है colocynth, causticum एंड स्टेफ, तो उसका सीक्वेंस ऐसे होता है कि कोलोसिन पर्सनैलिटी को जब कोलोसिन दी जाती है तो उसके बाद हो सकता है क्योर करने के बाद उसकी पर्सनैलिटी को फिर कॉस्टिकम चाहिए हो, फिर हो सकता है कॉस्टिकम देने के बाद कुछ क्योर होने के बाद फिर उसको स्टेफ चाहिए हो. तो दे वर्क इन अ सीरीज, एक सीरीज बनी होती है कॉग्नेट्स की, ठीक है. अपने आप ही कॉस्टिकम देने के बाद पर्सनैलिटी इंडिकेट करती है दूसरी रेमेडी को, उसके कॉग्नेट को, फिर उसको देने के बाद रेमेडी इंडिकेट करती है तीसरी रेमेडी जो उसका कॉग्नेट है. तो यूजली एक्सपीरियंस के थ्रू कॉग्नेट्स की सीरीज निकाली गई है, ठीक है. फॉर एग्जांपल सल्फर लाइको, सल्फर कैल्केरिया लाइको ऑल्सो, ये भी एक सीरीज है. सो तब ज्यादातर हमें कॉग्नेट की जरूरत पड़ती है जब एक सिंगल रेमेडी डज नॉट अकम्प्लिश द क्योर ओइंग टू द डीप सीटेड नेचर ऑफ द क्रॉनिसिटी. इतनी ज्यादा क्रॉनिसिटी है या इतनी ज्यादा डीप सीटेड क्रॉनिक प्रॉब्लम्स हैं, एक सिंगल रेमेडी उसको क्योर नहीं कर पाती है. एक क्योर करने के बाद दूसरी इंडिकेट करती है, उसका क्योर होने के बाद वो थोड़ा सा तीसरी रेमेडी को इंडिकेट करेगी. फिर इसको कहते हैं कॉग्नेट्स, ठीक है. देन वी कम टू एंटीडोट्स. व्हाट आर एंटीडोट्स? एनी मेडिसिन विच इज गिवन टू काउंटरैक्ट अ पॉइजन और अ डिसीज इज नोन एज एंटीडोट. सो इन होम्योपैथी इट इज अ मेडिसिन विच इज गिवन टू काउंटरैक्ट और मिनिमाइज और मॉडरेट द ओवर एक्शन और द अनडिजायर्ड इफेक्ट्स ऑफ अ ड्रग आइदर ड्यूरिंग प्रूविंग और इट्स थेरापेटिक यूज. मतलब कोई भी ऐसा ड्रग जो हम प्रीवियस मेडिसिन का एग्रवेशन हो गया है या उसकी वजह से सिम्टम्स चेंज हो गए हैं या उसकी वजह से कोई वाइटल ऑर्गन इफेक्ट हो रहा है या उसकी वजह से न्यू सिम्टम्स ऐड हो गए हैं, अनडिजायर्ड सिम्टम्स ऐड हो गए हैं, उनको काउंटरेक्ट करने के लिए या उनके इफेक्ट को थोड़ा सा मिनिमाइज करने के लिए जब ड्रग दिया जाता है उसको एंटीडोट कहते हैं, ठीक है. सो एंटीडोट ऑल्सो
एज अ सिम्टम सिमिलैरिटी, देयर इज अ सिम्टम सिमिलैरिटी इज द बेसिस ऑफ एंटीडोटल रिलेशन ऑफ रेमेडीज. फॉर एग्जाम्पल, अगर एपोनाइट को हमने बहुत ज़्यादा रिपीटेड डोजेस में हाइपोटेंसिव में रिपीट कर दिया है, तो उसको काउंटर करने के लिए कॉफिया या नक्स वोमिका या वाइनम दी जाती है. उसी तरह से एंटीमटाट के एक्सेसिव डोजेस को मिनिमाइज करने के लिए ईपीकैन दी जाती है. ठीक है, देन वी कम टू इनिमिकल मेडिसिन. सो इनिमिकल मेडिसिन वो होती हैं कि ऑल दो दे रिजेंबल ईच अदर अपरेंटली आपको लगेगा रिजेंबल कर रही है, बट दे विल नॉट फॉलो ईच अदर विद एनी सेटिस्फेक्शन. दे सीम्स टू मिक्स अप द केस, राइट. इनिमिकल मीन्स और इनिमिकल और इंजूरियस रेमेडीज मीन्स द सेम. ऐसी रेमेडीज जो आपस में लगती हैं अपरेंटली सिमिलर हैं, बट दे डू नॉट फॉलो ईच अदर वेल एंड दे ऑलवेज मिक्स अप द केस या केस को एग्रवेट कर देती हैं. दीज आर इनिमिकल रेमेडीज. सो इनिमिकल रेमेडीज जैसे कि डरकमारा की इनिमिकल है, बेलाडोना, लेकेसिस, लाइक दिस. देन वी कम टू इंटरकरेंट मेडिसिन, व्हिच इज इंटरकरेंट. एज द नेम सिग्निफाइज, इंटरकरेंट मीन्स जो बीच में दी जाती है. तो इंटरकरेंट यूजली दी जाती है व्हेन वी हैव टू रिपीट अ डोज ऑफ अ रेमेडी फर्स्ट गिवन विथ मच एडवांटेज. अगर हमने एक कॉन्स्टिट्यूशन रेमेडी पेशेंट को दी थी हाइपोटेंसिव में और अब हमें वो रिपीट करनी है, तो हमें बीच में कई बार एक इंटरकरेंट मेडिसिन देनी होती है उस दूसरी डोज रिपीट करने से पहले. ठीक है, या इंटरकरेंट तब दी जाती है जब पेशेंट की ससेप्टिबिलिटी बहुत ज़्यादा पुअर होती है, बहुत वीक होता है. सो दिस मेडिसिन इज गिवन टू स्टिमुलेट द रिएक्टिविटी ऑफ द पेशेंट एंड देयर बाय हेल्प द क्यूरेटिव रेमेडी टू प्रोड्यूस द मैक्सिमम इफेक्ट. ठीक है, जब पेशेंट के अंदर एक कोई मेडिसिन, इंडिकेटेड मेडिसिन इफेक्ट नहीं दे पा रही होती बिकॉज ऑफ इट्स पुअर ससेप्टिबिलिटी, तब इंटरकरेंट रेमेडी जो होती है उसकी रिएक्टिविटी को स्टिमुलेट करती है कि पर्सन उस इंडिकेटेड रेमेडी के लिए रेस्पॉन्ड करे. ठीक है, जिससे कि इंडिकेटेड रेमेडी जो है वो अपना डिजायर्ड इफेक्ट उस पेशेंट में दिखा पाए. उसकी रिएक्टिविटी को स्टिमुलेट करने के लिए हमें कई बार इंटरकरेंट देनी पड़ती है. इंटरकरेंट हमें तब भी देनी पड़ती है जब आफ्टर केयरफुल सिलेक्शन द रेमेडी इज अनेबल टू प्रोड्यूस एनी फेवरेबल इफेक्ट ऑन द पेशेंट. आप बार बार केस को वर्कआउट कर रहे हैं, सेम मेडिसिन आ रही है, सेम सिम्टम निकल रही है, बट इट फेल्स टू प्रोड्यूस एनी फेवरेबल इफेक्ट. So under that circumstances also a suitable anti-miasmatic remedy is given to remove the miasmatic obstacle to cure. So या तो उन cases में दी जाती है जब आपको कोई medicine repeat करनी होती है, या तब दी जाती है जब patient की susceptibility बहुत poor होती है उसकी reactivity को stimulate करने के लिए, या तब दी जाती है जब medicine, indicated medicine कोई result produce करने के लिए, इंडिकेटेड रेमेडी जो है कोई भी डिजायरेबल रिजल्ट प्रोड्यूस ना कर रही हो टू रिमूव दैट मियास्मेटिक ऑब्स्टिकल. ठीक है, कई बार ऐसा होता है कि जब आप एक्यूट केस में कोई बहुत इंडिकेटेड रेमेडी दे रहे हैं, वेल इंडिकेटेड रेमेडी दे रहे हैं, बट इट फेल्स टू प्रोड्यूस एनी इफेक्ट, तब सल्फर दी जाती है फॉर इन एक्यूट केसेस. उसी तरह से क्रॉनिक केसेस के अंदर जब आप एक वेल इंडिकेटेड रेमेडी दे रहे हैं एंड इट फेल्स टू प्रोड्यूस एनी इफेक्ट, ऐसे केसेस के अंदर जो है सोनाइनम दी जाती है. If the patient has a family history of TB, ऐसे cases के अंदर कई बार intercurrent remedy tuberculinum दी जाती है. So most of the times the indicated remedy is anti-miasmatic or it can be any nosode, tuberculinum, carcinosin, midorinum or sulfur is given in acute cases. Right? So these are the various relationship किस किस तरह से remedies एक दूसरे से relate करती हैं. सो वी कम टू द वैल्यू और सिग्निफिकेंस ऑफ दिस चैप्टर. ये चैप्टर क्यों डॉक्टर बॉनी मसेन ने VTPV में दिया या BBCR में ये चैप्टर है, इसकी अडेप्टेबिलिटी या सिग्निफिकेंस या इसकी यूजफुलनेस क्या है. तो इतना सब कुछ समझने के बाद अगर हम यूजफुलनेस की बात करें, तो सबसे पहला पॉइंट तो यही है, इट इज़ यूज फॉर स्टडिंग द रिलेशनशिप ऑफ रेमेडीज एट वेरियस लेवल्स, लाइक माइंड, लाइक स्किन, लाइक बोन्स, देन ग्लैंड्स, देन मोडालिटी, सेंसेशंस. ठीक है, डिफरेंट डिफरेंट रीजन्स में कैसे कैसे रेमेडीज एक दूसरे से रिलेट कर रही है. देन डॉक्टर केंट ने सजेस्ट किया था, इफ वी क्लोजली स्टडी द हेडिंग्स एंड द सब हेडिंग्स अंडर ईच रेमेडी, द रेमेडी विच कवर्स द मैक्सिमम सिम्टम्स, मैक्सिमम हेडिंग्स विद हायर ग्रेड, दैट रेमेडी इज हैज अ डेफिनेट रिलेशन विद द मेन रेमेडी.
तो आप इस तरह से डेफिनेट रिलेशन तक पहुंच सकते हैं, जैसे कि एकोनाइट विद सल्फर, जैसे कि पल्सेटेला का रिलेशन विद सिलिशा एंड काली सल्फ। अगर आप उसके ज्यादातर हेडिंग्स में जाएं तो दो तो सबसे ज्यादा हाई ग्रेड के अंदर सिलिशा या काली सल्फ आएगी। ठीक है, तो डैट शोज पल्सेटेला हैज अ डेफिनेट रिलेशनशिप विद सिलिशा एंड काली सल्फ। द सेकेंड पॉइंट इज इट हैज टू फाइंड आउट अ वेरी क्लोज रनिंग मेडिसिन विच कैन बी गिवन इन फ्यूचर फॉलोअप्स और विच कैन बी थॉट ऑफ इन फ्यूचर फॉलोअप्स इफ द सिम्टम पिक्चर चेंजेस। आपको क्लोज रनिंग मेडिसिन मिल जाएगी। देन थर्ड पॉइंट इज टू फाइंड आउट अ सेकेंड मेडिसिन इफ द फर्स्ट वन दो इंडिकेटेड डज नॉट मीट द एक्सपेक्टेशन इन अ गिवन टाइम। आप इंडिकेटेड मेडिसिन लग रही है लेकिन इट डज नॉट produce a favorable effect in a given time, does not meet our expectation in a given time, then we can thought of second medicine through this chapter. Then fourth point is sometimes a deep acting medicine though indicated should not be given so as to avoid the unwanted precipitation of adverse symptoms. So in those cases also an analog can be found out with the help of this chapter. What deep acting pathology hai ya बहुत ज़्यादा ग्रॉस पैथोलॉजी का केस है, उसके अंदर हम एक इंडिकेटेड रेमेडी हमें समझ में आ रही है लेकिन हमें दे नहीं सकते क्योंकि वो इतनी डीप एक्टिंग है कि वो एग्रावेशन ना प्रोड्यूस कर दे उस केस के अंदर। ऐसे केस में हम उस रेमेडी का एक एनालॉग दे सकते हैं। ठीक है, तो अगर हम इसको ध्यान से देखें तो दिस चैप्टर यूजली यूज्ड इन सेकंड प्रिस्क्रिप्शन, वेरियस रिलेशनशिप ऑफ रेमेडीज पढ़ने के काम आता है। देन ऐसी अगर सेकंड मेडिसिन निकालने के काम आता है, एनालॉग निकालने के काम आता है एंड फ्यूचर फॉलोअप्स के लिए क्लोज रनिंग मेडिसिन निकालने के काम आता है। तो बेसिकली दिस चैप्टर हैज अ यूजफुलनेस और सिग्निफिकेंस ड्यूरिंग सेकंड प्रिस्क्रिप्शन, राइट। सो हाउ टू वर्क आउट द केस विद दिस चैप्टर, दिस इज अ मेन थिंग। सो व्हेन एनी इंडिकेटेड मेडिसिन हैज हेल्प्ड अ लिटल एंड व्हेन देयर इज नो फर्दर इम्प्रूवमेंट विदाउट मच चेंज इन द प्रेजेंटेशन then you should go to this chapter. For example, हम एक केस है इसको समझते हैं, छोटा सा केस है, मान लीजिए एक फीवर का केस है जिसमें हमने पेशेंट को इंडिकेटेड मेडिसिन ब्रायनिया दी है। सो ब्रायनिया हैज रिलीव्ड कॉन्स्टिपेशन, द ब्रायनिया हैज रिलीव्ड हेड एक एंड द बॉडी एक, बट द टेम्परेचर परसिस्ट 100-101 तक फीवर दो दिन से बना ही हुआ है, फीवर डाउन नहीं हो रहा है, बाकी एसोसिएटेड सिम्टम्स जो है वो ब्रायनिया ने रिलीव कर दी है। तब ऐसे केस के अंदर हम क्या करेंगे? सो हम क्या करेंगे, हम ब्रायनिया के अंदर जाएंगे। देखिए फॉर एग्जाम्पल, वी गो टू ब्रायनिया और ब्रायनिया के बाद जो उसकी मेन कंप्लेंट है पेशेंट की, फॉर एग्जाम्पल जो मेन कंप्लेंट जो ठीक नहीं हो रही वो है फीवर, तो हम जाएंगे ब्लड सर्कुलेशन एंड फीवर के अंदर। उसके अंदर बहुत सारी रेमेडीज पड़ी है। ब्लड सर्कुलेशन में फीवर को हम फर्स्ट रूब्रिक लेंगे, उसके बाद हम बाकी सारे रूब्रिक लेंगे। जो मेन कंप्लेंट है जो ठीक नहीं हो रही जिसके लिए हमें मेडिसिन देनी है, उस रूब्रिक को हम इलिमिनेटिंग रूब्रिक लेके चलेंगे और बाकी रूब्रिक्स को हम रिपर्ट्राइज करेंगे इलिमिनेटिंग मैथड ऑफ रिपर्ट्राइजेशन से। सो वट इज इलिमिनेटिंग मैथड ऑफ रिपर्ट्राइजेशन, मतलब आप जो आप इलिमिनेटिंग रूब्रिक ले रहे हैं, मान लीजिए आप इसके अंदर ब्रायनिया के अंदर ब्लड सर्कुलेशन एंड फीवर ले रहे हैं, तो इसके अंदर जो भी रेमेडीज पड़ी हैं आप उन्हीं रेमेडीज को कंसीडर करोगे कि इनमें से और कौन सी रेमेडीज हैं जो बाकी रूब्रिक कवर कर रही है। यू विल टेक ओनली द मेडिसिन अंडर द इलिमिनेटिंग रूब्रिक, आप सिर्फ यही मेडिसिन कंसिडर करेंगे जो इलिमिनेटिंग रूब्रिक के अंदर है और आगे बाकी सारे रूब्रिक्स में देखेंगे कि ये मेडिसिन और किन रूब्रिक्स को कवर कर रही है। उसमें से जो टॉप ग्रेड आएगी वो आपकी सेकंड प्रिस्क्रिप्शन होगी। तो जब इस केस को हमने ब्लड सर्कुलेशन फीवर को इलिमिनेटिंग रूब्रिक लिया और उसके बाद हमने बाकी सारे रूब्रिक लेके उसको रिपर्ट्राइज किया, तो मेडिसिन निकल कर आई थी टॉप ग्रेड पे पल्सेटेला। जब पेशेंट से बात की तो वी गॉट कि पेशेंट थर्सलेस है, पेशेंट को कवरिंग लेने का मन नहीं करता, पेशेंट थर्सलेस है, तो सेकंड मेडिसिन प्रिस्क्राइब वाज पल्सेटेला एंड पेशेंट गॉट इम्प्रूव्ड। तो इस तरह से फीवर के केस में ये चैप्टर काम आया। उसी तरह से मान लीजिए कोई टॉन्सिलाइटिस का केस है, पेशेंट की रेडनेस कम हो गई है, सोलो करने में ठीक लग रहा है लेकिन टॉन्सिल्स की प्रॉब्लम ठीक नहीं हो रही है, तो आप टॉन्सिल्स के लिए किसी जो भी आपने रेमेडी सोची है आप उस रेमेडी के अंदर ग्लैंड्स का रूब्रिक जो है इलिमिनेटिंग रूब्रिक लेंगे। मान लीजिए अगर किसी को हेडेक हो रहा है, ठीक है,
पेशेंट को हेडेक भी है, माइग्रेन भी, पेशेंट को हेडेक भी है, पेशेंट को डायबिटीज भी है, पेशेंट को कोई इंडाइजेशन की प्रॉब्लम भी है, बाकी सब प्रॉब्लम इंडिकेटेड मेडिसिन ने ठीक कर दी है, लेकिन हेडेक स्टिल परसिस्ट, तो आप उस रेमेडी के अंदर जाइए और सेंसेशंस वाला जो रूब्रिक है उसको इलिमिनेटिंग रूब्रिक लेके चलेंगे, ठीक है। तो इलिमिनेटिंग मेथड ऑफ रिपर्टराइजेशन के थ्रू ये चैप्टर यूज होता है। ये चैप्टर बहुत ज़्यादा यूजफुल है, हमारे प्रैक्टिकल यूसेज है इसकी सेकेंडरी प्रिस्क्रिप्शन खासतौर पर, बट ड्यू टू लेस नॉलेज एंड लेस अवेयरनेस ऑफ दिस चैप्टर ये फिजिशियन ज़्यादातर हम यूज़ नहीं करते हैं और ना ही हम इसके अंदर ज़्यादा रिसर्च कर रहे हैं कि हम इसको कैसे इलैबोरेट करें। सो फॉर द फ्यूचर स्टूडेंट्स, अगर आप लोग इस चैप्टर को थोड़ा सा कंसिडर कीजिए, अपने प्रैक्टिस में यूज़ करिए, सेकेंड प्रिस्क्रिप्शन में यूज़ करके देखिए, इफेक्टिवनेस देखिए, एंड हो सके तो इसके अंदर रिसर्च कर सकते हैं कि इसको कैसे इलैबोरेट किया जाए, कैसे डिफरेंट रिलेशनशिप को रेमेडी समझे जाए, ठीक है। सो दिस इज इट फॉर टुडे, थैंक यू।